अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ दोस्तों, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तो आप सब देख रहे हैं ग्राफिक स्किल्स गैलरी। तो आज का हमारा टॉपिक है इन पेज लैंग्वेज सेटिंग के। आप टाइपिंग के दौरान आप लिख कुछ और रहे होते हैं, लेकिन सेटिंग में कुछ और लिखा जा सकता है यहाँ पे। तो इस प्रॉब्लम को क्लियर करने के लिए सबसे पहले इन पेज ओपन कर लेते हैं। मैं आपको छोटा सा इसका एक डेमो बता देता हूँ। फॉर एग्जांपल हम लिखते हैं यहाँ पे इन पेज, अलिफ लिखता हूँ ए से, लेकिन आ काफ रहा है यहाँ पे, ठीक है। बे लिखता हूँ लेकिन यहाँ पे गाफ आ रहा है। अब मीम से एम लिखता हूँ तो यहाँ पे गाफ बे आ रहा है। यहाँ पे लिखते हैं इसका, फॉर एग्जांपल मैं अपना नाम लिखता हूँ नतीन, मैं लिखता हूँ यहाँ पे रे आ रहा है, रे से रे तो आ रहा है यहाँ पे, लेकिन ये लिखता हूँ तो यहाँ पे नून का लफ्ज आ रहा है, ठीक है। एन लिखता हूँ, ये लैंग्वेज बिल्कुल आप देख सकते हैं कि चेंजिंग हुई हुई है। तो इस लैंग्वेज को किस तरह क्लियर किया जा सकता है? सबसे पहले हमने यहाँ पे इसको क्लोज कर देना, पेज को क्लोज कर दिया। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे प्रेफरेंस पे आना है, कीबोर्ड प्रेफरेंस, यहाँ पे मोनोटाइप सेटिंग है, यहाँ से हमने क्या करना है, यहाँ पे फोनेटिक कर देना। फोनेटिक करने के बाद ओके करना है। उसके बाद आप कंट्रोल एन प्रेस करेंगे न्यू पेज के लिए, एंटर करेंगे और F8। उसके बाद मैं आप दोबारा नाम लिखता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं कि लैंग्वेज सेटिंग परफेक्ट हो गई है पहले से। किसी किस्म का भी जो है ना, आप यहाँ पे लफ्ज लिख सकते हैं। अब जो वर्ड मैं टाइप कर रहा हूँ सेम टू सेम वही वर्ड जो है ना टाइपिंग में शो कर रहे हैं। तो ये सिंपल सी सेटिंग थी इसकी। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो बआसानी टाइम पे मिल सके।